नमस्कार दोस्तों, अगर आपको खांसी ने परेशान कर रखा है और आप कंफ्यूज हैं कि कौन से खांसी की सिरप लेनी चाहिए, तो आज का वीडियो खास आपके लिए है। मैं आपको बताने वाला हूं टॉप 5 बेस्ट कफ सिरप के बारे में, जिनमें से हर एक सिरप अलग अलग टाइप की खांसी के लिए यूजफुल है। और हाँ, इस वीडियो में हम जानेंगे सिरप का नाम, उसे किस कंपनी द्वारा बनाया जाता है, उसका इंग्रेडिएंट्स, उसके डोज क्या क्या होते हैं और उस सिरप के साइड इफेक्ट क्या क्या हो सकते हैं। तो बिना किसी देरी के चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों, हमारे लिस्ट की जो पहली मेडिसिन होने वाली है वो होने वाली है एस्कोरिल एलएस सिरप। दोस्तों, इस सिरप को ग्लेनमार्क फार्मास्यूटिकल कंपनी के द्वारा बनाया जाता है और ये जो एस्कोरिल एलएस सिरप है, इसका इस्तेमाल हम बलगम वाली खांसी यानी वेट कफ के लिए करते हैं। अब बात कर लेते हैं इसमें यूज होने वाले इंग्रेडिएंट्स के बारे में। दोस्तों, इसमें आपको लीवोसल्बुटामॉल देखने को मिलता है, जो कि सांस की नली को रिलैक्स करता है। इसी के साथ में एम्ब्रोक्सोल, जो कि बलगम को पतला करता है, और गुआइफेंसिन, जो बलगम को बाहर निकालने में हेल्प करता है। ओवरऑल दोस्तों, ये तीनों कॉम्बिनेशन लीवोसल्बुटामॉल, एम्ब्रोक्सोल और गुआइफेंसिन मिलकर हमारे सीने के अंदर जमी हुई जो कफ होती है, यानी जिसे हम बलगम कहते हैं, ये उसको बहुत ही आसानी से बाहर निकालने में हेल्प करती हैं। दोस्तों, इसके इस्तेमाल के बारे में बात करें तो दोस्तों, इसका यूज तब किया जाता है जब जब जो मरीज है उसके चेस्ट में कंजेशन हो गया हो, यानी जब भी उसे सांस लेने में तकलीफ हो और उसके सीने में बलगम जमा हो, तो इन सभी तरीकों तो उससे राहत दिलाने के लिए इस सिरप का इस्तेमाल कर सकते हैं। बात करें दोस्तों इसके डोज के बारे में, तो दोस्तों 5 ml आपको दिन में 2 से 3 बार लेना होता है। चलिए दोस्तों, इसके साइड इफेक्ट के बारे में बात कर लेते हैं। इसके साइड इफेक्ट में दोस्तों, कभी कभी आपको चक्कर जैसा महसूस होने लगता है, आपकी हार्ट बीट थोड़ी तेज हो सकती है, आपको गैस या नोजिया भी हो सकता है। चलिए अब बात करते हैं अपने दूसरे मेडिसिन की तरफ, जो कि होने वाली दोस्तों बेनाड्रिल कफ सिरप। दोस्तों, इस सिरप को जॉनसन्स एंड जॉनसन्स कंपनी के द्वारा बनाया जाता है, जो कि एक बहुत ही रेपुटेटेड फार्मा कंपनी है। और दोस्तों, ये जो सिरप होती है, ये दोनों तरह के खांसी के लिए काम में आती है, वो ड्राई कफ हो या वेट कफ हो, दोनों कफ में इसका इस्तेमाल आप कर सकते हैं। आइए बात करते हैं इसके इंग्रेडिएंट्स के बारे में। तो इसमें आपको दोस्तों डाइफेहाइड्रामाइन देखने को मिल जाता है, जो कि एलर्जी और खांसी के सिग्नल्स को ब्लॉक करता है। नेक्स्ट इंग्रेडिएंट्स दोस्तों अमोनियम क्लोराइड, जो कि कफ कॉजिंग के जो जर्म्स होते हैं ये उससे लड़ता है। और नेक्स्ट दोस्तों सोडियम सिट्रेट, जो कि गले को स्मूथ करता है। ओवरऑल ये तीनों इंग्रेडिएंट्स मिलकर हमारी सूखी और गीली यानी बलगम वाली खांसी तीनों को ठीक करने में बहुत ज्यादा महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं। चलिए बात कर लेते हैं इसका यूज हम कब कर सकते हैं। दोस्तों, अगर आपके गले में बहुत ज्यादा खराश हो रही हो या फिर इरिटेशन हो रहा हो, बोलते समय बार बार आपको खांसी आ जा रही हो, तो इन सभी को ठीक करने के लिए आप इस सिरप का इस्तेमाल कर सकते हैं। बात करते हैं इसके डोज की, तो दोस्तों 5 से 10 ml आपको दिन में 2 से 3 बार डॉक्टर के सलाह पर लेना होता है। साइड इफेक्ट के बारे में बात करें दोस्तों, तो इसको लेने से आपको नींद आ सकती है, आपका मूड हल्का हैवी लग सकता है, या फिर आपका माउथ ड्राइनेस जैसी फीलिंग हो सकती है। चलिए दोस्तों, हमारे तीसरे नंबर पे जो सिरप आती है वो है दोस्तों कोरेक्स डीएक्स सिरप। कोरेक्स सिरप को दोस्तों फिजर कंपनी के द्वारा बनाया जाता है, जिसका इस्तेमाल हम स्पेशली ड्राई कफ यानी सूखी खांसी को ठीक करने के लिए कर सकते हैं। इसमें दोस्तों 2 प्रकार के इंग्रेडिएंट्स होते हैं, डेक्स्ट्रोमेथोर्फेन, जो कि खांसी को सप्रेस करता है, और क्लोरफिनामाइन मैलिएट, जो कि एलर्जी और सूजन को कम करने का काम करता है। ये दोनों इंग्रेडिएंट्स मिलकर सूखी खांसी को ठीक करने का काम करते हैं। इसका यूज कहाँ करना है इसके बारे में जान लेते हैं दोस्तों। ये उन लोगों के लिए होता है दोस्तों जिनकी खांसी सूखी और इरिटेटिव होती है, खास करके जब रात में उन्हें खांसी आने लगती है तो वो ठीक नहीं होता, लगातार बार बार उन्हें खांसी आती रहती है। तो इस कंडीशन में आप कोरेक्स डीएक्स सिरप का इस्तेमाल कर सकते हैं। डोज के बारे में बात करें दोस्तों, तो 5 से 7 ml हर 6 घंटे में दिन में 3 से 4 बार लेना होता है। ये डोज दोस्तों डॉक्टर के हिसाब से आगे पीछे हो सकता है। चलिए इसके साइड इफेक्ट के बारे में बात करें दोस्तों, तो इसको लेने से आपको नींद आ सकती है, आपको कॉन्स्टिपेशन हो सकता है, या कभी कभी इसकी आदत पड़ने जैसी समस्या देखने को मिलती है। इसलिए इस सिरप को पीकर आपको ड्राइव नहीं करना है। ये से कुछ साइड इफेक्ट दोस्तों। हमारे चौथे नंबर पे जो सिरप आती है दोस्तों,
वो होती है हनी टच आयुर्वेदिक कफ सिरप। दोस्तों इसे बहुत ही फेमस कंपनी डाबर के द्वारा बनाया जाता है, जो कि टोटली एक आयुर्वेदिक प्रोडक्ट के रूप में मौजूद है, जो कि टोटली आयुर्वेदिक प्रोडक्ट है। ये सिरप दोस्तों खास तौर पर उन लोगों के लिए बेस्ट है जो हर्बल या नेचुरल ट्रीटमेंट पसंद करते हैं। आइए इसके इंग्रेडिएंट्स के बारे में बात कर लेते हैं। इसमें आपको दोस्तों तुलसी देखने को मिल जाता है, मुलेठी, बानपसा, वासाका, सुंठी, ये सब दोस्तों आयुर्वेदिक हर्ब्स हैं जो इसके अंदर पाए जाते हैं, जो गले को स्मूथ करते हैं और इन्फेक्शन से लड़ने में मदद करते हैं। इसके यूज के बारे में बात करें दोस्तों, ये माइल्ड खांसी या सेशनल कफ या जनरल इरिटेशन के लिए यूज हो सकता है। इसके डोज के बारे में बात करें दोस्तों, तो 2 से 3 चम्मच आपको दिन में 2 या 3 बार लेना होता है। चलिए इसके साइड इफेक्ट के बारे में जान लेते हैं। तो दोस्तों नॉर्मली इसका कोई साइड इफेक्ट नहीं होता, लेकिन अगर आपको किसी हर्ब से एलर्जी है तो फिर आपको हो सकता है इससे दिक्कत देखने को मिले। चलिए दोस्तों अब जान लेते हैं अपनी 5वीं और फाइनल सिरप के बारे में। तो वो होने वाला है दोस्तों जेडेक्स कफ सिरप। फ्रेंड, इसे वकार्ड कंपनी के द्वारा बनाया जाता है। ये सिरप ड्राई कफ के साथ साथ बंद नाक और एलर्जी में भी काम देता है। इसके इंग्रेडिएंट्स के बारे में बात करें दोस्तों, तो इसमें आपको डेक्स्ट्रोमेथोर्फिन जो कि खांसी को कंट्रोल करता है, फिनाइलेरेफ्रिन जो कि नाक की सूजन को कम करता है, क्लोरफिनामाइन जो कि एलर्जी सिम्टम्स पे कंट्रोल करता है। ये तीनों मिलकर दोस्तों ड्राई कफ और उसके साथ साथ बंद नाक से भी राहत दिलाने का काम करती हैं। इसके यूज के बारे में बात करें दोस्तों, जब खांसी के साथ आपकी नाक बंद हो और एलर्जी भी हो तो उस समय आप इस सिरप का इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके डोज के बारे में बात करें तो आपको 5 ml हर 6 से 8 घंटे में लेना होता है। साइड इफेक्ट के बारे में बात करें दोस्तों, तो आपको नींद आना, हल्का चक्कर आना, नोजिया, ये सभी देखने को मिल सकता है। आशा करता हूं दोस्तों आप सभी को ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आया तो प्लीज इस वीडियो को एक लाइक और हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिए।